अपनी सर्विस का जितना हो सके उतना चार्ज करो। लेने वाला लाखों का सामान ले लेता है, नहीं लेने वाला फ्री में भी नहीं लेता है। और ये जो लोग ऑफर चलाते हैं, भीड़ करते हैं, इन्होंने मार्केट को कचरा कर रखा है। बेस्ट कस्टमर का इंतजार मत करो, अपनी सर्विस ऐसी दो कि आप एक कस्टमर से इतना कमा लो 10 की जरूरत ही ना पड़े। और आने वाला 10 दुकान छोड़ के आपके यहाँ आएगा। और आप फ्री में भी सर्विस दोगे ना तो नहीं आने वाला नहीं आएगा।